अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम फैज़ल है और आज एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक नई ऐप के बारे में। जी हाँ दोस्तों, एक ऐसे ऐप के बारे में जो हर किसी की ज़रूरत है। दोस्तों अगर आप अपने मोबाइल पर कोई अच्छी सी रिंगटोन लगाना चाहते हैं तो ये वीडियो पूरा देखें, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे ऐप के बारे में बताएंगे जिसमें आपको मिलेगा बहुत ही शानदार ऐप। दोस्तों ऐप की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलो दोस्तों चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। हम इसे यहाँ से ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद कुछ तरीके से इंटरफेस आएगा, तो इसे यहाँ से नेक्स्ट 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 पे करना है। करने के बाद यहाँ से इस ऐप से अलाउ मांगेगा, तब इसे यहाँ से अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद दोस्तों यहाँ पे काफ़ी सारे सेटिंग आपको दिखाई देंगे, लेकिन मैं आपको सिंपल सेटिंग बता देता हूँ। आगे आप खुद ही भी चेक कर सकते हैं। बहुत सारे रिंगटोन है इसमें, कोई एक रिंगटोन मैं आपको चला के भी दिखा दूंगा। इसमें गर्ल रिंगटोन, बॉय रिंगटोन, बहुत सारे रिंगटोन है दोस्तों जो आप यूज़ करना चाहो। दोस्तों बहुत शानदार है, पे एक बार इसे लाजमी ट्राई कीजिएगा। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट में हमें बताएं कि आपको किस तरह की वीडियोस चाहिए, ताकि हम आपको ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो ला कर दे सकें। और दोस्तों चैनल पर नए हो तो लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि हम आपके लिए इंटरेस्टिंग और अच्छी अच्छी वीडियो लाते रहते हैं। शुक्रिया।